गाइज़ वेलकम टू माय चैनल। तो आज मैं बहुत खुश हूँ। आज है चिल्ड्रंस डे। सॉरी मैं पहले आपको विश करना भूल गई थी। हैप्पी चिल्ड्रंस डे टू ऑल चिल्ड्रंस। जितने भी लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आज गाइज़ हमने ली है न्यू कार। आपको दिखाते हैं इसका। ये है, देखिए हमारे हाथ भी छपे, दिखेगी नहीं ना, ओपेरा ब्लू कलर है सो इस पे ज़्यादा अच्छे से दिखेगी नहीं। और गैस करिए कौन सी कार है। ये है टाटा कर्व एंड ये हमें टोटल पड़ी है 15 लाख की। यहाँ पे जो भगवान जी की मूर्ति लगती है ना वो हमें लगवाई है शिव पार्वती की। हाँ सो आप अंदर को लगते देखिए भाई। इसमें क्या है, बैठते ही सीट बेल्ट एंड हैंडल्स ये वाले होते हैं ना, ये वाले वो वाले हैं। हाँ जी। एंड ये जिसने भी लिए लाइक एंड सब्सक्राइब करिए और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, जहाँ मैं जाऊँगी होटल में, मीन्स रेस्टोरेंट में खाना खाने। हाँ रेस्टोरेंट में, होटल में नहीं, रेस्टोरेंट में जाऊँगी खाना खाने। ठीक है सो बाय बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय।